हेलो गाइस, तो हमारे पास एंटॉक आया था। गाड़ी एक्चुअली इसके लिए आता है कि इसमें इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था, तो हमारे पास सॉल्व करने के लिए आया। तो ये गाड़ी हमारे पास यूट्यूब का वीडियो ही देख कर आया है, तो हम लोग इसका साउंड सुनाएंगे आपको कि एक्चुअली इसमें इंजन में क्या प्रॉब्लम था, वो दिखाएंगे इसमें। जैसे कि देख सकते हैं, आपने साउंड तो सुना इसका। तो हम लोग अभी इसका इंजन जो है ओपन करेंगे और इस पर क्या प्रॉब्लम था इस वीडियो में बताएंगे आपको। और ये वीडियो में आप बने रहिए। अगर आपके पास इंटॉक है तो ये वीडियो ज़रूर देखें आप। तो जैसे कि देख सकते हैं, हम लोग ने इसको ओपन किया। जो इसमें प्रॉब्लम जो है ना, इसके क्रैंक रॉड का जो बेरिंग आता है ना, वही गया हुआ है। तो इसका क्रैंक रॉड हम लोग अभी ये नया डालेंगे, इसमें चेंज कर देंगे, तो इसका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं, फाइनली इसका काम हो गया इंजन का। अभी आपको इसका इंजन का साउंड सुनाएंगे। प्रॉपरली इसका इंजन का काम हो गया। जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व कर दिया हम लोगों ने इसका।